हेलो दोस्तों, स्वागत है इस नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ आरआरबी का जो एनटीपीसी का टाइपिंग टेस्ट फर्स्ट शिफ्ट में कैंसिल हुआ था उसका री एग्ज़ाम के बारे में। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं CAN 1/2019 16 तारीख को जारी किया गया है नोटिस ऑन री एग्ज़ाम फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट हेल्ड ऑन 12 तारीख शिफ्ट 1। जो शिफ्ट 1 का कैंसिल हुआ था किसी टेक्निकल कारण की वजह से, उसका नोटिस जारी कर दिया गया है कि आपका एग्ज़ाम कब है, आपका सिटी नॉमिनेशन मतलब सिटी कौन सा सिटी में आपका एग्ज़ाम है कब बताया जाएगा। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो का स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। चलिए वीडियो का स्टार्ट करते हैं कि आपका एग्ज़ाम कब है। पूरा वीडियो को देखिए पहले कि कब आपका एग्ज़ाम है, कितना तारीख को आपका मतलब सिटी बताया जाएगा। ठीक है, चलिए वीडियो का स्टार्ट करते हैं। इस पर क्लिक कीजिएगा। दोस्तों, आपके सामने ये रहा खुल कर नोटिस, देखिए नोटिस ऑन री एग्ज़ाम ऑफ होल्डिंग। देख लीजिए दोस्तों, नोटिस ऑन री एग्ज़ाम फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट हेल्ड ऑन 12 तारीख शिफ्ट 1 का है। ठीक है, और इसमें द फर्स्ट शिफ्ट कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन हैज बीन अगस्त 12 है बाज कैंसिल ड्यू टू टेक्निकल रीजन। आपके टेक्निकल रीजन के वजह से कैंसिल हो गया था, यह आपको बताया जा रहा है। ठीक है, उसके बाद देखते हैं दोस्तों, द री एग्जाम ऑफ कैंडिडेट आर अटेम्प्ट फर्स्ट शिफ्ट कंप्यूटर मतलब सिर्फ फर्स्ट वाला का ही कैंसिल किया गया है। एक बात ध्यान रखिएगा, उनका एग्ज़ाम होगा 27 को। जी हाँ दोस्तों, जैसा मैंने बोला था, मतलब हम बताए थे कि 26 से 27 से 28 को खाली है, 27 28 को सिर्फ ग्रुप डी का एग्ज़ाम खाली है, तो 27 को ही एग्ज़ाम होगा एनटीपीसी का, तो वैसा ही लिया। ठीक है, द लिंक फॉर द व्यूइंग सिटी ट्रेवलिंग 19 तारीख को आपका लिंक जारी कर दिया जाएगा, जबकि 18 को आपका ग्रुप डी का भी सेकेंड फेज का लिंक जारी होने वाला है। 4 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों कुल मिलाकर बात यही है कि आपका एग्ज़ाम फिर से 27 तारीख को लो, तो टाइपिंग को आपका शिफ्ट 1 के लिए एक बहुत ही अच्छी बात है कि आप लोग को टाइपिंग का समय दिया गया है इतना दिन, कि इतना दिन आप और टाइपिंग कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। आज चैनल पर नए होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। चलिए।